आइए दोस्तों, मेरे चैनल होम्योपैथिक फिजिशियन में आप सबों का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। आज मैं यानी डॉक्टर जेपी सिंह आप सबों से जम्हाई यानी कि उबासी, जिसे हम अंग्रेजी में यॉर्निंग कहते हैं, उसी बीमारी के लक्षण, कारण और होम्योपैथिक उपचार के बारे में आपसे बात करूंगा। दोस्तों, अगर वाकई में आप जम्हाई यानी कि उबासी के शिकार हैं तो इसे कृपया हल्के में ना लें। इसके लिए आप इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको समझ में आए कि ये भी एक बीमारी है जिसकी होम्योपैथ के अंदर जड़ से छुड़ाने वाली दवाएं भी हैं। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल के इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते चलें, साथ ही बगल की बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। तो आइए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ऑफिस हो या घर, लोगों को बैठे बैठे जम्हाई आ ही जाती है। जब जम्हाई आती है तो हमें ऐसा लगता है कि थकावट या नींद पूरी ना होने की वजह से हमें जम्हाई आ रही है। लेकिन आपको जानकर काफ़ी आश्चर्य होगा कि ज़्यादा जम्हाई आने के पीछे गंभीर बीमारी होने के संकेत भी हो सकते हैं। अक्सर लोगों को घर, ऑफिस या राह चलते जम्हाई लेते देखा जाता है। अमूमन इसे हम यह सोचकर नज़रअंदाज कर देते हैं कि नींद पूरी नहीं हुई होगी, शायद थकान हावी है। अगर जम्हाई लेने की समस्या लगातार बनी रहती है तो थोड़ा सचेत हो जाइए दोस्तों, क्योंकि यह गंभीर बीमारियों का संकेत भी हो सकता है। शरीर को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन न मिलना जम्हाई आने का सबसे बड़ा कारण है। जम्हाई लेकर शरीर ऑक्सीजन की कमी को दूर करता है। शरीर में लगातार ऑक्सीजन की कमी होने से दिल, दिमाग, लीवर और किडनी भी प्रभावित होती है। शरीर में ऑक्सीजन की कमी होने से फिटनेस पर भी असर पड़ता है। इससे ब्लड प्रेशर तक अनियंत्रित हो सकता है, दिल की धड़कन और सामान्य होने की शिकायत हो सकती है। मिला जुलाकर यूँ कहें कि ऐसी समस्याएं आपके शरीर के लिए नुकसानदेह है। यदि शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाए तो दिल को रक्त साफ करने में अधिक मेहनत करनी पड़ती है, जिससे दिल का दौरा पड़ने का खतरा ज़्यादा हो जाता है। पर्याप्त नींद नहीं ले पा रहे हैं या थकान हावी है तो भी इस तरह की समस्या हो सकती है। पानी पीना इससे छुटकारा पाने का आसान व प्रभावी तरीका है। इससे शरीर हाइड्रेट रहता है और आप ताजगी महसूस करते हैं। अब आइए, इसके लिए कुछ खास होम्योपैथिक दवाएं हैं जिन्हें मैं उनके लक्षणों के साथ विस्तार से बताने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर नींद ना आए और उबासियाँ लगातार आती रहे तो ऐसे में दोस्तों एकोनाइट नैप 30 जी हाँ, एकोनाइट नैप 30 की 3 से 4 खुराक नियमित कुछ दिनों तक लेते रहें। इससे आपकी ये बीमारी दूर हो जाएगी। दोस्तों, अक्सर जब खाना खाने के बाद जम्हाई आए, यानी कि खाना खाने के बाद आपको उबासी आती हो, तो ऐसी परिस्थिति में लाइकोपोडियम 30
जी हाँ, लाइकोपोडियम 30 की 3 खुराक नियमित सेवन करें। इससे आपको खाना खाने के बाद आने वाली उबासी की तकलीफ से राहत होगी। सोकर उठने के बाद इतनी ज़्यादा उबासी आए, लगता है मानो जबड़ा ही हिल जाएगा। जब भी आप अगर सोकर उठते हो और लगातार जमाई आती रहे और इतनी आए जिससे आपके जबड़े तक हिल जाने का संदेह रहता है, तो ऐसी परिस्थिति में दोस्तों इग्नेशिया 200 जहाँ इग्नेशिया 200 की 2 खुराकें नियमित कुछ दिनों तक लें, इससे आपके इस बीमारी से छुटकारा मिल जाएगा। जब जम्भाई या उबासियों के साथ शरीर में ठिठुरन महसूस हो, यानी कि ठंड महसूस हो, उबासी लेते वक्त जब शरीर में ठिठुरन महसूस हो, तो दोस्तों नेट्रम्योर 30 जी हाँ, नेट्रम्योर 30 की 3 खुराकें नियमित कुछ दिनों तक लेते रहें। इससे आपको ठिठुरन भरी उबासी से राहत मिल जाएगी। दोस्तों, जब जम्हाई या उबासी के साथ आपको ढकारे भी आती हो, मतलब जम्हाई लेने के क्रम में जब ढकारे भी आए, तो दोस्तों ऐसे रोगी को सल्फर 200 जी हाँ, ऐसे रोगी को सल्फर 200 की नियमित 2 खुराक सुबह और शाम लेनी चाहिए। ऐसा कुछ ही दिनों तक करने से आपकी बीमारी सदा के लिए दूर हो सकती है। दोस्तों, जब उबासियों के साथ अंगड़ाई आए, इतनी अंगड़ाई आए कि लगे कि आज रात में रोगी सो भी नहीं पाएगा, तो ऐसे परिस्थिति में दोस्तों चैलिडोनियम 6 जी हाँ, ऐसे परिस्थिति में ऐसे रोगी को चैलिडोनियम 6 की नियमित 4 खुराकें कुछ दिनों तक लगातार लेनी चाहिए। इससे रोगी अंगड़ाई भरी जमाई से छुटकारा पा जाएगा। दोस्तों, अगर कमर दर्द और बहुत ज़्यादा बेचैनी के साथ उबासी आए, कमर दर्द और बहुत ज़्यादा बेचैनी के साथ जमाई यानी कि उबासी आए, तो ऐसी परिस्थिति में लैक्सिस 30 जी हाँ, ऐसी परिस्थिति में लैक्सिस 30 का सेवन नियमित 3 बार कुछ दिनों तक करना चाहिए। इससे आपके इस समस्या का समाधान हो सकता है। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने उबासी यानी कि जम्हाई के लक्षणों, उससे होने वाले शारीरिक नुकसान व उसके प्रभावी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में विस्तार से बताने की कोशिश की है मैंने, जिससे कि आप आसानी से अपने लक्षण अनुसार सही दवा का सेवन कर इस रोग से छुटकारा पा सकें। दोस्तों, आखिर में तो ये पूछूंगा ही कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, और मुझे यकीन है कि आप हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताएंगे। दोस्तों, अगर आप अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, ताकि मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। थैंक्स टू ऑल। आइए मिलते हैं अगले एपिसोड में एक और नई बीमारी और उसके होम्योपैथिक उपचार के साथ।